गाइस ये है न्यूरैक्स एलएस सिरप। इसमें मुख्य रूप से एमवॉक्स एलएस, लीवोसाल्बुटामॉल, गुआनिफिनेंसिल सिरप होता है। ये सिरप आपको 125 रुपये एमआरपी के साथ किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से उपलब्ध है। अब हम इसके यूज़ के बारे में बात करते हैं। फेफड़ों की सफाई करने में, सर्दी खांसी ज़ुकाम में, सांस फूलने में, फेफड़ों के इन्फेक्शन को कम करने में। इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो चक्कर आना, नींद आना।